एक छोटे से गांव में हरे भरे खेतों के बीच बसे दो भाई बहन रहते थे, राजू और सीता। राजू बड़ा और समझदार था, जबकि उसकी छोटी बहन सीता शरारती और मस्तीखोर थी। दोनों को साथ खेलना बहुत पसंद था और उनके मजेदार कारनामों से गांव के लोग खूब हंसते थे। एक दिन सुबह सुबह राजू और सीता अपनी माँ के साथ गांव के बाजार जा रहे थे। रास्ते में उन्हें एक बड़ा सा तरबूज पड़ा मिला। सीता की आंखों में चमक आई और उसने राजू से कहा, भैया क्यों न इस तरबूज से गांव वालों के साथ मजाक किया जाए। राजू को भी मजाक का शौक था, सो उसने हामी भर दी। दोनों ने मिलकर तरबूज को गांव के चौक में लाकर रखा। फिर राजू ने जोर से चिल्लाया, देखो सब लोग, ये कोई साधारण तरबूज नहीं है, ये बोल सकता है। गांव वाले हैरानी से देखने लगे। एक बुजुर्ग दादा रामू हंसते हुए बोले, अरे बेटा, तरबूज कैसे बोल सकता है। लेकिन शरारती सीता ने पीछे से तरबूज की आवाज में जवाब दिया, हाँ मैं बोल सकता हूँ और मैं भविष्य भी बता सकता हूँ। गांव वालों की आंखें फटी की फटी रह गईं। गांव के दर्जी ने मजाक में कहा, अच्छा अगर तुम जादुई तरबूज हो तो बताओ कल क्या होगा। सीता ने तुरंत एक मजेदार जवाब सोचा और तरबूज की आवाज में कहा, कल सुबह नदी के किनारे तुम्हें पैसे मिलेंगे, पर याद रखना अकेले आना होगा और किसी को बताना नहीं। अगले दिन सुबह सुबह कुछ गांव वाले चुपके से नदी किनारे पहुंचे, पर वहां पहुंचकर वे एक दूसरे को देख हैरान रह गए। उन्हें समझ आ गया कि राजू और सीता ने उनके साथ मजाक किया था। सब जोर जोर से हंसने लगे। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। दादा रामू, जो राजू और सीता की चाल समझ चुके थे, ने उनसे मजाक करने की सोची। उन्होंने गांव वालों के साथ मिलकर पुराने कपड़े और पत्थर से भरी एक भारी बोरी तैयार की और उसे सोने की बोरी बताकर राजू और सीता को दिखाने ले आए। उन्होंने कहा, तरबूज तो मजेदार था, पर मैंने एक जादुई सोने की बोरी पाई है, जो सिर्फ बहादुर लोग उठा सकते हैं। राजू और सीता चौंक गए। दोनों ने मिलकर उस बोरी को उठाने की कोशिश की, पर बोरी इतनी भारी थी कि हिल भी नहीं रही थी। ये देख गांव वाले हंसते हंसते लोटपोट हो गए। राजू और सीता को अपनी शरारत का एहसास हुआ और वे भी हंस पड़े। उस दिन के बाद गांव में उनके मजेदार किस्से सबको याद रहे। राजू और सीता ने भले ही अपनी शरारतें बंद नहीं की, लेकिन अब वे हमेशा ध्यान रखते थे कि उनकी मस्ती से किसी को बुरा न लगे, बस हंसी और खुशी फैले।